आई फर्स्ट टाइम ट्राइड दीज ओकरा चिप्स और क्रिस्पी भिंडी, और ये बहुत ही स्वाद बनी थी, वो भी बहुत कम ऑयल में। आपको क्या करना है, 2 चम्मच चावल का पाउडर बना लो, उसको इसमें डालेंगे, बेसिक स्पाइसेस डालेंगे, 2 चम्मच बेसन, सॉल्ट, लेमन जूस और थोड़ा सा ऑयल, पानी डालेंगे अगर ज़रूरत होगी तो, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाला है ना भिंडी के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। 180 डिग्री पे एयर फ्राई करेंगे फॉर 15 मिनट्स। ओवर क्राउड मत करना वरना अच्छे से क्रिस्पी नहीं होंगी। एयर फ्रायर से निकालने के बाद 5 मिनट वेट करें ताकि उनमें वो क्रिस्प आ जाए, एंड एंजॉय।